ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ତୁମମାନଙ୍କୁ କାଲିର କମ୍ପ୍ୟୁଟର କ୍ଲାସ୍ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଥିବ ଆଉ ତୁମେମାନେ ବହୁତ କିଛି ଶିଖିଯାଇଥିବ। କାଲି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ପଢ଼ାଯାଇଥିଲା ତୁମର ସେସବୁ ମନେ ଅଛି କି ନାହିଁ? ଏବେ ଆମେ କାଲି ଯାହା ଶିଖିଥିଲୁ ସେ ବିଷୟରେ କଥା ହେବା। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମକୁ ମନେ ରଖିବାରେ ସହଜ ହେବ। ଆମେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ କେଉଁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ବ୍ୟବହାର କରୁ? କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ବ୍ୟବହାର ଆମେ ଅନେକ ଜାଗାରେ କରିପାରିବା, ଯେମିତିକି ଲାଇବ୍ରେରୀ, ବ୍ୟାଙ୍କ, ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ, ଅଫିସ, ମେଟ୍ରୋ ଷ୍ଟେସନ ଆଉ ସ୍କୁଲରେ, ଏବଂ ଅନ୍ୟ ବହୁତ ଜାଗାରେ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବା। କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଆମେ କ'ଣ କ'ଣ କରିପାରିବା? କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଆମେ ବହୁତ କାମ କରିପାରିବା, ଯେମିତିକି ଗୀତ ଶୁଣିବା, ଗେମ୍ ଖେଳିବା, ମୁଭି ଦେଖିବା, ଆହୁରି ବି ବହୁତ କାମ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ କରିପାରିବା। କମ୍ପ୍ୟୁଟର କେତେ ପ୍ରକାର ଅଛି? କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଚାରି ପ୍ରକାର ଅଛି। ଡେସ୍କଟପ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଲାପଟପ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ନୋଟବୁକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ପାମ୍ପଟପ୍ କିମ୍ବା ସ୍ମାର୍ଟଫୋନ। ମାଉସ୍ ଆଉ ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ? ମାଉସ୍କୁ ଆମେ ଡେସ୍କଟପ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ, ଆଉ ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍କୁ ଆମେ ଲାପଟପ୍ ଆଉ ନୋଟବୁକ୍ରେ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ। ମାଉସ୍ ଆଉ ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଚଲାଇ ପାରୁ। କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ କେମିତି ଅନ୍ କରାଯାଏ? ପାୱାର ବଟନ୍ ଦ୍ୱାରା କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କରାଯାଏ। ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍କୁ କିପରି ସଠିକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଓପନ୍ କରାଯାଇଥାଏ। କ'ଣ ତୁମେ ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବାର ସଠିକ୍ ମାଧ୍ୟମ ଜାଣିଛ କି? ଏବେ ଆସ ଆମେ ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍କୁ କିପରି ଓପନ୍ କରାଯାଏ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଶିଖିବା। ଗୋଟିଏ ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଦୁଇଟି ଭାଗ ଥାଏ। ପ୍ରଥମେ ନିଜର ବାମ ହାତରେ ତଳ ଭାଗକୁ ଧରିବା, ତାପରେ ଡାହାଣ ହାତରେ ଉପର ଭାଗକୁ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଉପରକୁ ଉଠାଇବା, ଏବଂ ତାହାକୁ ଚିତ୍ରରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ରଖିବା। ଯଦି ତୁମେମାନେ ଡେସ୍କଟପ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ବ୍ୟବହାର କରୁଛ, ତେବେ ସେଥିରେ ଥିବା ପାୱାର ବଟନ୍କୁ ନିଜର ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଦବାଅ, ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ପାୱାର ଅନ୍ ହୋଇଯିବ। ଯଦି ତୁମେ ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ବ୍ୟବହାର କରୁଛ, ତେବେ ଚିତ୍ରରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ନିଜ ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ସିଲଭର କଲର୍ ବଟନ୍କୁ ଦେଖ। କେବଳ ଗୋଟିଏ ଥର ସେହି ସିଲଭର କଲର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ଲାପଟପ୍ କିମ୍ବା ନୋଟବୁକ୍ ପାୱାର ଅନ୍ ହୋଇଯିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଶିଖିବା ଯେ MS ପେଣ୍ଟ କ'ଣ, ଆମେ ତାକୁ କାହିଁକି ଆଉ କେମିତି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ, MS ପେଣ୍ଟ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କେମିତି କରନ୍ତି, MS ପେଣ୍ଟରେ ଟୁଲ୍ ବକ୍ସ କାହାକୁ କୁହନ୍ତି, MS ପେଣ୍ଟରେ କେମିତି ଲିଭାଯାଏ କିମ୍ବା ଇରେଜ୍ କରାଯାଏ, MS ପେଣ୍ଟ ଫାଇଲ୍କୁ କେମିତି ବନ୍ଦ କରାଯାଏ, ଆଉ ଶେଷରେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ କେମିତି ସଠିକ୍ ଭାବରେ ବନ୍ଦ କରନ୍ତି ତାହା ଶିଖିବା। ତେବେ ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତୁମେ ଜାଣିଛ କି MS ପେଣ୍ଟ କ'ଣ ଆଉ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ? MS ପେଣ୍ଟ ଗୋଟିଏ ସଫ୍ଟୱେର୍ ଅଟେ ଯାହାକୁ କିଛି ଚିତ୍ର ଆଙ୍କିବା ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ। MS ପେଣ୍ଟରେ ଚିତ୍ର ଆଙ୍କିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ସବୁ ଟୁଲ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥାଏ
ताहा हैला कलर पेंसिल इरेजर अनेक प्रकार सेप इत्यादि कौन तुम्हें कही पार कि आम मैने सब एम एस पेंट रो फाइल को केमिति ओपन करी पाइबा तुम्हें एम एस पेंट को दुईटी माध्यम रे ओपन करी पारिबो। प्रथम माध्यम होची स्टेप वाइज एवं द्वितीय टी होची शॉर्टकट व्यवहार करी। एबे तुम्हें स्टेप वाइज माध्यम रे एम एस पेंट फाइल को किपरी ओपन करा जाए सिखिबो। तुम्हें एबे विंडोज एक्सपी किंबा विंडोज 7 किंबा विंडोज 8 किंबा विंडोज 10 कौन सी गोटे विंडो व्यवहार करुथिबो पेंटर फाइल को ओपन करिबा पई तीनोटी विंडो रे अलग अलग माध्यम रही विंडोज 8 विंडोज 10 रे पेंटर फाइल को ओपन करिबा पई विभिन्न प्रकार माध्यम अछि। एबे आमे विंडोज एक्सपी एवं विंडोज 7 रे एम एस पेंट फाइल को किपरी ओपन करा जाए ताहा सिखिबा। प्रथमे तुम्हें तुम पॉइंटर को स्क्रीन किंबा डेस्कटॉप रो बाम कोण को नेकि जाओ। तापरे माउस किंबा टचपैड रो बाम पाख बटन को गोटे थर दबाओ। एबे गोटे बॉक्स ओपन हेबो आउ से बॉक्स रे ऑल प्रोग्राम लेखा होइथिबार तुम्हें देखि पारिबो। तुम्हें निजर माउस किंबा टचपैड द्वारा ता उपरे लेफ्ट बटन को गोटे थर दबाओ। तापरे एसेसरी लेखा होइथिबा जगह रे माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को गोटे थर दबाओ। तापरे तुम्हें पॉइंटर को पेंट लेखा जाइथिबा जगह रे पेंट फाइल को ओपन करिबा पई निजर माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को गोटे थर दबाओ। एहा द्वारा एम एस पेंट फाइल ओपन हो जिवो। आउ गोटे माध्यम शॉर्टकट की द्वारा प्रथमे विंडो आउ आर बटन को एका सह दबाइबा। तापरे रन कमांड रो बॉक्स आसिबो एथिरे स्पेस न देकी आमे लेखिबा एम एस पेंट। तापरे एंटर बटन दबाइबा किंबा कर्सर को नेकी आमको ओके बटन उपरे दबाइबा को हेबो। एहा द्वारा एम एस पेंट फाइल ओपन हो जिवो। कौन तुम्हें समस्ते एम एस पेंट फाइल ओपन करदेल कि नहीं? जदि तुमको एम एस पेंट फाइल ओपन करने किसी असुविधा ताहेले एही वीडियो देखिकी ओपन करी पारिबा। एबे आगरे दिया जाइथिबा चित्र को देख आउ कुह एहा को कौन कुहंती। एहा एम एस पेंट रो फाइल अटे। एबे एही चित्र को देख आउ मते कुह चित्र करिवा पई जेउं टूल गुड़िक आमको दरकार सेही टूल गुड़िक एही थारे अछि कि नाही। एही पेंट रो सीट रे तुम मानको बहुत टूल देखा जाउथिबो जेमिति कि पेंसिल कलर इरेजर ब्रश एवं तुम्हें गोटे बॉक्स देखि पारिबो जहाँ तुमको एही सब टूल रो साइज को परिवर्तन करिबारे सहाय्य करिथाय। कहि पारिबो एही बॉक्स को कौन कुआ जाए? एहा को टूल बॉक्स कुहंती एवं ड्राइंग करिबा समय रे तुमको आवश्यक होउथिबा समस्त टूल एही थारे रही थाए जेमिति कि सेप इरेजर कलर पेंसिल
ଆଉ ବହୁତ ଟୁଲ୍ ଅଛି, ତୁମେମାନେ ଏହାକୁ ଆଗକୁ ଜାଣିବ। ଦିଆଯାଇଥିବା ଚିତ୍ରରେ କିଛି ବଟନକୁ ଗୋଲ ଚିହ୍ନରେ ଦେଖାଯାଇଛି। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଏହିସବୁ ବଟନକୁ କ'ଣ କୁହନ୍ତି ଆଉ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କ'ଣ ପାଇଁ କରନ୍ତି? ପେଣ୍ଟ ଫାଇଲର ଡାହାଣ ସାଇଡ଼ରେ ତିନୋଟି ବଟନ ଦିଆଯାଇଛି। ଏହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଆମେ ଫାଇଲକୁ ଲୁଚାଇ ପାରିବା। ଆମ ଫାଇଲକୁ ଛୋଟ କିମ୍ବା ବଡ଼ କରିପାରିବା। ଆଉ ତୃତୀୟ ବଟନ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଫାଇଲକୁ ବନ୍ଦ କରିପାରିବା। ଏହି ବଟନ ଗୁଡ଼ିକୁ ମିନିମାଇଜ୍, ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କିମ୍ବା ରିଷ୍ଟୋର୍ ଏବଂ କ୍ଲୋଜ୍ ବଟନ କୁହାଯାଇଥାଏ। ଏବେ ଆସ ଏହି ତିନୋଟି ବଟନକୁ ଦେଖିବା। ଏହି ତିନୋଟି ବଟନର ଅଲଗା ଅଲଗା ବ୍ୟବହାର ରହିଥାଏ। ତୁମେ ଫାଇଲର ଡାହାଣ ପାଖ କୋଣରେ ଗୋଟେ କ୍ରସ୍ ଭଳି ବଟନ ଦେଖିପାରିବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଆମେ ପେଣ୍ଟ ଫାଇଲ କିମ୍ବା ଓପନ୍ ହୋଇଥିବା ଅନ୍ୟ ଫାଇଲକୁ ବନ୍ଦ କରିପାରିବା। ମଝିରେ ଥିବା ବଟନ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଫାଇଲକୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କିମ୍ବା ରିଷ୍ଟୋର୍ କରିପାରିବ ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରି। ଯଦି ତୁମ ଫାଇଲରେ ଦୁଇଟି ରେକ୍ଟାଙ୍ଗଲ ବକ୍ସ ଦେଖାଯାଉଛି ତାହେଲେ ତୁମେ କେବଳ ଫାଇଲକୁ ଛୋଟ କରିପାରିବ। ଆଉ ଯଦି ତୁମକୁ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଦେଖାଯାଉଛି ତେବେ ତୁମେ ଫାଇଲକୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କରିପାରିବ। ତୃତୀୟ ବଟନଟି ତୁମକୁ ମାଇନସ୍ ଭଳିଆ ଦେଖାଯାଉଥିବ ଆଉ ସେହି ବଟନ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଫାଇଲକୁ ଲୁଚାଇ ପାରିବ ଆଉ ତୁମେ ତାହାକୁ କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଟାସ୍କ ବାର୍ରେ ଦେଖିପାରିବ। ଏବେ ତୁମେମାନେ ଭାବୁଥିବ ଟାସ୍କ ବାର୍ କ'ଣ? ଟାସ୍କ ବାର୍ ଗୋଟିଏ ସ୍କେଲ୍ ବାର୍ ଭଳିଆ, ତାହାକୁ ତୁମେ ସ୍କ୍ରିନ୍ର ତଳେ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁଠି ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ୍ ଥାଏ। ଦେଖାଯାଉଥିବା ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଆଉ ଟାସ୍କ ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖ। ଟାସ୍କ ବାର୍ ତୁମକୁ ସେହି ଫାଇଲ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖାଇଥାଏ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଫାଇଲ ଗୁଡ଼ିକ ଓପନ୍ ହୋଇଛି କିମ୍ବା ଯେଉଁ ଫାଇଲରେ ତୁମେ ବର୍ତ୍ତମାନ କାମ କରୁଛ। ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ତିନୋଟି ବଟନକୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିବା। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଏହି ତିନୋଟି ବଟନ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁ ବଟନକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବ ତାହା ଭାବ। ଏବେ ଆସ ଆମେ ଫାଇଲକୁ କିପରି ମିନିମାଇଜ୍ କରାଯାଏ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଶିଖିବା। ତୁମେ ତୁମର ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍ ଦ୍ୱାରା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଏହି ବଟନ ପାଖକୁ ନିଅ। ଏହାକୁ ମିନିମାଇଜ୍ ବଟନ କୁହାଯାଏ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏହାକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବ ଏହା ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ତଳ ଭାଗରେ ଥିବା ଟାସ୍କ ବାର୍ରେ ଲୁଚିଯିବ। ଏବେ ଆସ ଆମେ ଫାଇଲକୁ କିପରି ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କିମ୍ବା ରିଷ୍ଟୋର୍ କରାଯାଏ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ଶିଖିବା। ଏଥିପାଇଁ ତୁମେ ତୁମର ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ୍ ଦ୍ୱାରା ପଏଣ୍ଟରକୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କିମ୍ବା ରିଷ୍ଟୋର୍ ବଟନ୍ ପାଖକୁ ନିଅ। ଏହାକୁ ରିଷ୍ଟୋର୍ ଡାଉନ୍ କୁହାଯାଏ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏଥିରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବ ତୁମର ଫାଇଲ ଛୋଟ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁପରି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାକୁ ତୁମେ ତୁମ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଦେଖିପାରିବ। ଏବେ ଫାଇଲକୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ପଏଣ୍ଟରକୁ ଏହି ବଟନ୍ ପାଖକୁ ନିଅ ଯାହାକି ମିନିମାଇଜ୍ ବଟନ୍ ପାଖରେ ଅଛି। ଏହାକୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ ବଟନ୍ କୁହାଯାଏ। ପୂର୍ବରୁ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ପଏଣ୍ଟରକୁ ଏହା ପାଖକୁ ନେଇଥିଲ ସେତେବେଳେ ଏହା ରିଷ୍ଟୋର୍ ଡାଉନ୍ ଥିଲା, ଏବେ ମ୍ୟାକ୍ସିମାଇଜ୍ ବୋଲି ଦେଖିପାରିବ।
माउस किंबा टचपैड द्वारा एहाकु क्लिक करो जहा द्वारा एहा मैक्सिमाइज होई जीवो। तुम्हें एही बटन गुड़ी को माउस किंबा टचपैड द्वारा चले पारिबो। दिया जाइथिबा चित्र को देखो एथिरे गोटिए सेप को रेड कलर रे देखा जाइछि। एही टूल को लाइन टूल कहंती। जेबे तुमको एमएस पेंट रे कौन से लाइन को आंकिबार अछि तबे तुमे लाइन टूल को व्यवहार करिवो। आसो सिखिबा लाइन टूल रो व्यवहार केमिति आउ काहि की करंती। प्रथमे तुमको लाइन टूल सिलेक्ट करिबा को हेबो। मने रखिबो लाइन टूल रे तुमे ड्राइंग शीट रे खाली लाइन आंकी पारिबो। आसो एबे सिखिबा पेंट रे लाइन केमिति व्यवहार करंती। चित्र करिबा बेले किसी कथा आमे मने रखिबा जेमिति की देखि नेबो कि जेउ टूल तुमे व्यवहार करिया पई चाहू छ तहा सिलेक्ट अछि आउ लाइन टाणीबा पई तुमे माउस किंबा टचपैड रो व्यवहार करि परिबो। तुमे पॉइंटर को गोटिए जागा रो आउ गोटिए जागा को नेबा को हेले माउस किंबा टचपैड रो केवल गोटिए आंगुली व्यवहार करिबो। गोटिए लाइन टाणीबा परे तुमको दुईटी धोला रंगर बिंदु देखा हेबो लाइन रो शेषरे। ताहा को हटाइबा पई कर्सर को सही लाइन रो बाहरे माउस किंबा टचपैड रो बामो पाखो बटन को गोटिए थर दबाओ। जदि तुमे एही परी न करिबो ताहेले प्रथमे आंकी थिबा लाइन सह आउ गोटिए लाइन तुमे माने जोड़ी पारिबो नाही। दिया जाइथिबा चित्र को देखो आउ कुहो एहा केउं टूल रे तयारी करा जायछि। एही चित्र लाइन टूल द्वारा तयारी करा जायछि। एबे आसो वीडियो को देखि एही परि चित्र को किपरि तयारी करा जिवो ताहा सिखिबा। एबे आसो एही चित्रटि को किपरि तयारी करा जिवो सिखिबा। एही चित्रटि को तयारी करिया पई तुमको लाइन टूल को सिलेक्ट करिबा पई हेबो। वीडियो रे देखा जाइथिबा परि कर्सर को सेप बॉक्स भीतर को नियो। ता परे माउस किंबा टचपैड रो बामो बटन को लाइन टूल उपरे गोटिए थर दबाओ। एहा द्वारा लाइन टूल सिलेक्ट होई जिवो। एबे कर्सर को ड्रॉइंग शीट को आनो। एबे लाइन टाणीबा पई तुमे माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को दबाई रखो। ता परे वीडियो रे देखा जाइथिबा परी ऊपर को टाणो। एबे लाइन रो शेषरे दुईटी धोला रंगर बिंदु तुमे देखि पारिबो। एहा को हटाइबा पई तुमे लाइन रो बाहरे गोटिए थर क्लिक करो। सही परी द्वितीय लाइन टी को टाणो एवं द्वितीय लाइन रो शेषरु तृतीय लाइन टी को टाणो। एही परी भाबरे तुमर चित्रटी संपूर्ण होई पारिबो। जदि तुमे एही चित्र को लिभाइबा को चाहू छ तबे तुमे इरेजर टूल रो व्यवहार करिवो। आउ आगो क्लास रे तुमको शॉर्टकट की द्वारा चित्र किपरि हटा जिवो किंबा निभाई पई होबो ताहा सिखा जिवो। आसो एही वीडियो द्वारा चित्र को किपरि लिभा जाय ताहा सिखिबा। एबे आसो एही चित्रटे को किपरि लिभा जिवो सिखिबा। एही चित्रटे को लिभाया पई तुमको प्रथमे इरेजर टूल को सिलेक्ट करिया पई हेबो। एथि पई तुमे कर्सर को टूल बॉक्स भीतर को नियो। ता परे माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को
इरेजर टूल उपरे गोटिए थर दबाओ एहा द्वारा इरेजर टूल सिलेक्ट हो जिबो एबे एहाकु ड्रॉइंग शीट को आनो तुमे देखि पारिबो कर्सरटी गोटिए चारिकोणीय बाक्स भली देखा जाउछि एहा द्वारा तुमे चित्रटी को लिभाई पारिबो एबे तुमे माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को दबाई रखी अंका जाइथिबा लाइन ऊपर को नियो तुमे देखि पारिबो एहा तुम लाइन को लिभाई देछि एही परि तुमे प्रथम लाइन टी को लिभाई पारिबो एबे आमे वीडियो रे देखा जाइथिबा परि द्वितीय आ तृतीय लाइन टी को लिभाई पारिबा एहीपरि तुमे इरेजर टूल को व्यवहार करि चित्र को लिभाई पारिबो दिया जाइथिबा चित्र को देखो आउ कुह एही चित्र को केउं टूल व्यवहार करि तयारी करा जिवो एही चित्र को मध्य तुमे लाइन टूल द्वारा तयारी करि पारिबो कोन तुमे एही चित्र को तयारी करि पारिबो ना नाही एबे आसो एही चित्रटी को किपरि तयारी करा जिवो सिखिबा एही चित्रटी को तयारी करिवा पई तुमको लाइन टूल को सिलेक्ट करिवा पई हेबो वीडियो रे देखा जेथिया परी कर्सर को शेप बॉक्स भीतर को नियो ता परे माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को लाइन टूल उपरे गोटिए थरा दबाओ एहा द्वारा लाइन टूल सिलेक्ट होई जिवो एबे कर्सर को ड्रॉइंग शीट को आनो लाइन टाणीबा पई तुमे माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को दबाई रखो ता परे वीडियो रे देखा जेथिबा परी लाइन टाणो सही परी तुमे द्वितीय एवं तृतीय लाइन को टाणो कर्सर को एठा को आनो ऊपरु तल को लाइन टाणो ठीक सही परी आउ गोटिया लाइन ऊपरु तल को टाणो एही परी भाबरे तुमरो चित्रटी तयारी होई जिवो एबे आसो एही वीडियो देखी आमे फाइल को किपरी बंद करा जाए ताहा सिखिबा निजर कंप्यूटर स्क्रीन रे क्लोज बटन टी को देखो एवं माउस किंबा टचपैड द्वारा पॉइंटर को एही बटन पाख को नियो जेउं परि वीडियो रे देखा जाइछ जेते बेले तुमे माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को क्लिक करिवो सेतेबेले गोटिए बॉक्स आसीबो सेथिरे तीनोटी ऑप्शन तुमे देखि पारिबो सेव डोंट सेव आउ कैंसिल वर्तमान आमे फाइल को सेव करिबा नाही तेनु तुमको डोंट सेव उपरे क्लिक करिबा पई हेबो तुमरा फाइल बंद होई जिवो कोन तुमे जानिछ कि कंप्यूटर केमिति शटडाउन करंती आसो एही वीडियो द्वारा कंप्यूटर को किपरि शटडाउन किबा बंद करंती ताहा सिखिबा प्रथमे तुमे पॉइंटर को स्टार्ट बटन पाखो को नेकी जाओ तापरे
माउस किंबा टचपैड रो लेफ्ट बटन को दबाओ गोटे बॉक्स आसी जिबो एही बॉक्स रे तुमे शटडाउन लेखा जाइथिबा जागा को देखो आउ निजरो पॉइंटर को सेठा को नियो तापरे तुम माउस किंबा टचपैड रो बाम पाख बटन को गोटे थर दबाओ यह द्वारा तुम कंप्यूटर बंद हो जिबो आजिरो क्लास रे आमे सिखिलु जे कंप्यूटर केते प्रकार रो एमएस पेंट कौन टूल बॉक्स कौन लाइन टूल किपरि व्यवहार करा जाए मैक्सिमाइज मिनिमाइज एवं क्लोज बटन कौन आउ एहाकु काहीकि व्यवहार करा जाए एवं शेषरे आमे लाइन टूल व्यवहार करी किछि चित्र आंकिलु।